हेलो, मैं ऑडियोलॉजिस्ट यज्ञस्विनी साहनी साउंड लाइफ से। क्या आपको सुनने में तकलीफ हो रही है? चलिए, मैं आपको बताती हूँ हियरिंग टेस्ट कैसे होता है। हियरिंग टेस्ट में सुनने की क्षमता मापी जाती है। ये बिल्कुल सेफ और पेनलेस होता है। सबसे पहले हम ऑटोस्कोपिक एग्जामिनेशन करते हैं, उसके बाद आता है ट्यूनिक फॉक टेस्ट, फिर उसके बाद हम प्योर टोन ऑडियोमेट्री टेस्ट करते हैं। इसमें हम अलग अलग फ्रिक्वेंसी की आवाज़ें सुनाते हैं और चेक करते हैं किस फ्रिक्वेंसी की आवाज़ आप किस लेवल पर सुन रहे हैं। और ये पूरी प्रक्रिया बस 20 से 30 मिनट की होती है। ज़्यादातर सुनना अचानक कम नहीं होता, ये धीरे धीरे होता है। जब हम हियरिंग टेस्ट करते हैं तो पता चलता है हियरिंग लॉस कितना है। बहुत से लोग इसको नज़रअंदाज कर देते हैं, उससे उनकी तकलीफ़ें बढ़ती चली जाती है। साउंड लाइफ में ये टेस्ट एक्सपर्ट ऑडियोलॉजिस्ट करते हैं ताकि सही डायग्नोसिस और सही सल्यूशन मिल सके। तो आपको या आपके किसी अपनों को अगर सुनने में तकलीफ हो रही हो तो अब देर ना करें, क्योंकि सही इलाज सही डायग्नोसिस से ही शुरू होती है। थैंक यू।